الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين قرآن کریم کی سب سے عظیم سورہ سورہ فاتحہ کی تین آیات اس وقت ہمارے سامنے ہیں. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہے جو رب العالمین ہے, بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے, روز جزا کا مالک ہے. الحمدللہ ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. تعریف کے لیے عربی زبان میں بہت سارے الفاظ آتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے جو الفاظ ہم عمومی طور پر استعمال کرتے ہیں اس کی خوبیوں پر تعریف کے لیے یا اس کے احسانات کی شکر گزاری کے لیے وہ عمومی طور پر تین ہیں. ایک حمد کا لفظ ہے, ایک شکر کا لفظ ہے, اور حمد و شکر کے ساتھ ثنا کا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے. حمد علماء کے مطابق ایسی تعریف کو کہتے ہیں جو کسی کی اختیاری خوبی پر اس کی تعظیم کے ارادے اور مقصد سے زبان کے ذریعے سے کی جائے. کسی کی اختیاری خوبی پر جو تعریف ہو اس کو حمد کہتے ہیں. اختیاری خوبی کا مطلب یہ ہے کہ یہ خوبی آدمی کے اندر اس کی محنت اور کسب کے نتیجے میں موجود ہو. فطری طور پر یا پیدائشی طور پر نہ, ایک آدمی اگر خوبصورت ہے تو یہ اس کی اختیاری خوبی نہیں ہے. اس لیے کسی کی خوبصورتی کی تعریف کرنے کے لیے حمد کا لفظ استعمال نہیں کیا جائے گا, اس کے لیے کوئی دوسرا لفظ جیسے مدح ہے, مدح کا لفظ استعمال کیا جائے گا. آگے اس تعریف میں ایک بات یہ آئی کہ زبان کے ذریعے سے یہ تعریف ہوگی. زبان کے ذریعے سے تعریف کی جائے گی. حمد ایسی تعریف کو کہتے ہیں. تو زبان کے ذریعے سے جو یہ قید ہے اس بنیاد پر حمد اور شکر کے درمیان فرق ہو جاتا ہے. حمد کا دائرہ یہاں محدود ہوتا ہے اور شکر کا دائرہ وسیع ہو جاتا ہے, اس طور پر کہ شکر صرف زبان سے نہیں ہوتا بلکہ شکر دل سے بھی ہوتا ہے, ظاہری جو اعضاء ہیں انسان کے ان سے بھی ہوتا ہے, اور پھر زبان سے بھی شکر ادا کیا جاتا ہے. عربی کا ایک شاعر کہتا ہے,
أفادتكم النعماء مني ثلاثة. نعمت نے میری طرف سے تم کو تین چیزوں کا فائدہ دیا. آگے کا یدی ولسانی والضمیر المحجبہ، میرے ہاتھ کا یعنی ظاہری جو اعضا ہیں ان کا، میری زبان کا اور پوشیدہ ضمیر کا یعنی دل کا. تو زبان سے بھی تیری شکر گزاری کروں گا اور اعضا کے ذریعے سے بھی شکر گزاری کا اظہار ہوگا اور دل میں بھی شکر گزاری اور ممنونیت کا جذبہ ہوگا. تو حمد میں اور شکر میں یہ فرق ہے کہ حمد صرف زبان کے ذریعے سے کی جاتی ہے، جبکہ شکر زبان، ظاہری اعضا اور دل تینوں ذرائع سے کیا جا سکتا ہے. حمد اور شکر کے درمیان ایک اور پہلو سے فرق ہے، اور یہاں حمد کا دائرہ وسیع ہوتا ہے اور شکر کا دائرہ محدود ہو جاتا ہے. وہ یہ کہ حمد احسان کے مقابلے میں بھی ہو سکتی ہے اور بغیر احسان کے بھی ہو سکتی ہے. ایک آدمی کے اندر خوبی ہے تو اس خوبی کا اثر کسی اور پر پڑے یا نہیں پڑے، اور پڑھنے کے نتیجے میں تعریف ہو یا بغیر نعمت اور احسان کی تعریف ہو، دونوں قسم کی تعریف حمد ہو سکتی ہے. لیکن شکر اس تعریف کو کہتے جو نعمت اور احسان کے مقابلے میں ہو. تو یہاں حمد کا دائرہ وسیع ہے کہ یہ احسان کے مقابلے میں بھی ہے اور بغیر احسان کے بھی حمد ہوتی ہے، جبکہ شکر صرف اور صرف احسان اور نعمت کے مقابلے میں ہوتا ہے. تو یہ فرق ہے حمد اور شکر کے درمیان. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ساری تعریفیں اللہ کے لیے حمد کا لفظ استعمال کیا. حمد کے ساتھ ساتھ ثنا کا لفظ بھی ہم سنتے ہیں اور استعمال کیا جاتا ہے. ثنا کیا ہے؟ تو حمد کی تکرار، مقرر جو تعریف ہو اس کو ثنا کہتے ہیں. یہ فرق ہے حمد اور ثنا میں. اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہے، تو یہ ساری کا معنی کدھر سے آ رہا ہے؟ تو یہ ال کی بنیاد پر ہے. ال جنس کے لیے یا استقرار کے لیے ہے، یعنی حمد کی قسم کی جتنی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری، اور حمد کی جتنی نوعیتیں ہو سکتی ہیں ساری کی ساری نوعیتیں کس کے لیے؟ کہا للہ، اللہ کے لیے. سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ساری تعریفیں کیوں ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کی تعریف ساری کی ساری اس لیے کہ وہ ساری خوبیوں کا مالک ہے. ساری کی ساری تعریفیں اللہ کے لیے اس لیے کہ تمام کائنات کو ایجاد کرنے والا اور کائنات کی ہر چیز کو وجود بخشنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے. اور ساری تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے کیوں؟ اس لیے کہ اس دنیا میں جو نعمتیں ہیں اور جس کے ساتھ جو خوبیاں ہیں، جو اچھائیاں ہیں، ساری کی ساری اچھائیاں عطا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے. یوں کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف اس کی خوبیوں اور کمالات کی بنیاد پر. اللہ تعالیٰ کی تعریف اس لیے کہ ساری ایجادات اس کی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی تعریف اس لیے کہ ہر قسم کے انعامات اسی کی طرف سے ہیں. اس دنیا میں دوسروں کی بھی تعریف ہوتی ہے، دوسروں کے اندر بھی خوبیاں پائی جاتی ہیں، ہم دوسروں کی تعریفیں بھی کرتے ہیں. اور جب دوسروں کی تعریف بھی ہم کرتے ہیں تو ظاہری سی بات ہے کہ یہ سوال ہمارے ذہن میں پیدا ہوگا کہ پھر ساری تعریفیں اللہ تعالیٰ ہی کے لیے کیوں؟ لیکن اس بات کو سمجھنا بالکل آسان ہے کہ اس کائنات میں جس کے اندر جو خوبی بھی ہے وہ خوبی کس کی طرف سے ہے؟ تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ خوبی اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے. ساری خوبیوں کا مرکز اللہ تعالیٰ ہی ہے. جس کو اللہ نے خوبیاں دی ہے وہ اس خوبی پر اگر تعریف کے قابل ہے اور اس کی تعریف کی جا رہی ہے تو یہ اس کی تعریف نہیں ہے، دراصل یہ اللہ تعالیٰ ہی کی تعریف ہے. تو اس اعتبار سے ساری تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے. اور ایک اور پہلو ہے اس حوالے سے کہ کسی کے اندر کوئی بھی خوبی ہے تو کوئی خوبی خواہ کسی درجے میں موجود ہو لیکن نقص
कमी का कोई ना कोई पहलू उसके अंदर मौजूद रहेगा। नक्स से, कमी से पाक अगर कोई ज़ात है तो वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। तो इस एतबार से हर तरह से तारीफ़ का मुस्तहिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला होगा। दूसरों की तारीफ करेंगे हम, लेकिन तारीफ होने के बावजूद कमी किसी न किसी तौर पर होगी तो वो पूरे तौर पर तारीफ़ का मुस्तहिक नहीं हो सकता है। एक और बात इस सिलसिले में हमारे ज़हनों में रहनी चाहिए कि किसी की तारीफ़ हम जब करते हैं, तारीफ़ के लिए हम कलम इस्तेमाल करते हैं, तो हमद में ये माना मौजूद है कि इख्तियारी खूबी की बुनियाद पर। इख्तियारी खूबियाँ लोगों के अंदर होती है, इल्म होता है, दौलत होती है, ये सारी खूबियाँ इख्तियारी हैं ज़ाहरी तौर पर, लेकिन देखा जाए तो ये इख्तियारी खूबियाँ नहीं है बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से अता करदा है। अल्लाह ताला की ज़ात वो ज़ात है कि जिसकी सारी खूबियाँ, हर किस्म की खूबियाँ इख्तियारी है, उसमें कस्ब और मेहनत की कोई बात नहीं है। इस एतबार से भी सारी तारीफ़ें अल्लाह ताला ही के लिए है। आगे अल्लाह ताला ने पहले अपना नाम ज़िक्र किया अल्लाह, और ये नाम उसके नामों में सबसे पहला नाम है, उसका ज़ाती नाम है, और ये वो नाम है कि जिसने सारी खूबियों को और सारे कमालात को जमा कर लिया है, और ये वो नाम है कि जिससे इस बात का पैगाम जाता है कि अल्लाह मुस्तहिक़ इबादत है, इस कायनात में कोई नहीं जिसकी इबादत की जाए। सारी तारीफें उस अल्लाह के लिए है जो मुस्तहिक़ इबादत है। मुस्तहिक़ इबादत क्यों है, या सारी तारीफ़ों का मुस्तहिक़ क्यों है? वो अल्लाह रब्बुल आलमीन है। रब का जो लफ्ज़ है उसका जो माना है वो है मालिक और सरदार। ऐसा मालिक और सरदार के जो बाख्तियार हो और उसके इख्तियारात में किसी को दखल देने की कोई जुरअत और कोई मौका नहीं हो, तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात है कि जो ऐसा सरदार है। रब का लफ्ज़ दूसरों के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है लेकिन ये इजाफत के साथ, यानी रब्बुल माल, रब्बुल दार, माल का मालिक, घर का मालिक, लेकिन अर रब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए तो ये सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला ही की ज़ात के साथ ख़ास होगा। किसी और के लिए अर रब का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। अर रब तरबिया से भी है, और तरबियत एक अमल है जिसकी तबीर उलमा इन लफ्ज़ों में करते हैं, इबलाग़ुश्शै इला कमालिही शैअन फशैया, किसी चीज़ को उसके कमाल तक, उसकी इंतहा तक आहिस्ता आहिस्ता तदरीज के साथ पहुँचाना, तदरीज के साथ किसी की तरबियत करना और उसकी ज़रूरतों का इंतज़ाम करना, ये तरबियत कहलाती है। रब यानी वो ज़ात जो हर एक की ज़रूरतों का इंतज़ाम करने वाली है और उसको कमाल तक पहुंचाने वाली है। अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह रब है, और फिर कहा कि रब वो किसका है, तो किसी ख़ास मखलूक का रब नहीं है वो, बल्कि अल आलमीन, आलमीन का रब है। अल आलम मा युअलम भी सानिअ है, वो जिसके ज़रिए से सानिअ को यानी बनाने वाले को पहचाना जाए। अल आलमीन जमा लाया गया ये बताने के लिए कि इस दुनिया में जितने भी आलम हो सकते हैं और जितनी भी मखलूकात हो सकती है, अल्लाह ताला सबों का पालने वाला है, सबका पालनहार है, और सबों की ज़रूरतों को पूरी करने वाला है। ये जो ज़रूरतों की तकमील का मामला है, तरबियत का मामला है, और अल्लाह ताला की तरफ से तरबियत का ये जो काम हो रहा है वो किस बुनियाद पर है? क्या इसलिए है कि अल्लाह ताला किसी का मोहताज है और इस तरबियत के ज़रिए से वो अपनी किसी ज़रूरत को पूरी करना चाहता है? तो हरगिज़ नहीं, अल्लाह ताला किसी ज़रूरत का मोहताज नहीं है, किसी की तारीफ का मोहताज नहीं है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों को ख़िताब करते हुए कहा था, इन तकफुरु अंतुम वमन फिल अर्ज़ जमीअ फ़इन्नल्लाह लगनीयुन हमीद, अगर तुम और ज़मीन के सारे लोग नाशुक्री के रास्ते पर चल पड़ो तो अल्लाह को कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। फ़इन्नल्लाह लगनीयुन हमीद, अल्लाह तो बेनियाज है, हर किस्म की तारीफ़ों से बेनियाज है। अल्लाह ताला हर किस्म की बातों से बेनियाज है, वो तो अपनी जगह पर बजाते खुद सतूदा सिफात है, हर किस्म की अच्छाइयों का हामिल है और हर किस्म की तारीफ का मुस्तहिक है। तुम तारीफ़ करो या ना करो कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है,
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी को हदीस कुदसी में बयान करते हुए इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला कहता है कि ए आदम के बेटो, तुम्हारा अव्वल, तुम्हारा आखिर, तुम्हारे इंसान और तुम्हारे जिन, तुम में से जो लोग भी हैं, सब के सब अगर तुम में से सबसे ज़्यादा मुत्तकी शख्स के दिल की तरह हो जाए, सबसे ज़्यादा मुत्तकी दिल वाले की तरह, या सबसे ज़्यादा मुत्तकी दिल वाले दिल की तरह हो जाए, तो वो मेरी बादशाहत में किसी किस्म का इजाफा नहीं कर सकते। और सब के सब अगर सबसे ज़्यादा फाजिर और बदमाश किस्म के शख्स की तरह हो जाए, तो वो मेरी बादशाहत में किसी किस्म की कमी नहीं कर सकते। तो ना तारीफ पर उसकी बादशाहत में, उसकी हुकूमत में इजाफा होने वाला है और उसकी शान में कोई तरक्की होने वाली है, और तारीफ नहीं की जाए, लोग बगावतों पर आमादा हो जाए, तब भी उसका कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि लोग तारीफ करते हैं, उसकी इबादत बजा लाते हैं, इसलिए वो मजबूर है कि लोगों के साथ तरबियत का मामला करे, उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखे। ऐसा भी नहीं है। इस उम्मत में एक फ़िरका मुतज़िला नाम का रहा है कि जिसका कहना ये है कि अल्लाह ताला के लिए बंदों की तरफ से जो इबादतें अंजाम दी जाती हैं, उन इबादतों की बुनियाद पर अल्लाह ताला पर यह हक बनता है और ये फ़र्ज़ बनता है कि वो अल्लाह बंदों के साथ तरबियत का मामला करे, बंदों के साथ एहसान का मामला करे, उन्हें इनामात से नवाजे। लेकिन जाहिर सी बात है कि ये बात इंतहाई गलत है। क्यों? इसलिए कि बंदों की तरफ से अल्लाह ताला के लिए जो कुछ किया जाता है, उसकी तारीफ की जाए, उसकी इबादतें की जाए, ये तारीफें, ये इबादतें उन नेमतों ही के लिए काफ़ी होने वाली नहीं है जो नेमतें अल्लाह ने पहले से इंसान को अता फरमा रखी है। इंसान का पूरा वजूद है और इस वजूद के कल और पुर्जे हैं, जिस्म के मुख्तलिफ आज़ा है, हर उज़्व का अपना मकाम है और हर उज़्व अपनी जगह पर एक बड़ी नेमत की हैसियत रखता है। इंसान ज़िंदगी भर सजदे में पड़ा रहे तो अल्लाह ताला की तारीफ का हक अदा नहीं कर सकता, उसकी शुक्रगुजारी नहीं कर सकता। और जब बात ऐसी है तो फिर वो सजदा करे, नमाजें पढ़े, रोज़े रखे, ज़कात दे, हज करे और दूसरी इबादत बजा लाए, और फिर उन इबादतों की बुनियाद पर वो इस बात का मुस्तहिक ठहरे कि अल्लाह के दिन में इनका बदला दिया जाना फ़र्ज़ हो, ये बात समझ में आने वाली नहीं है। तो अल्लाह ताला ना जब मजबूर है और ना ही अल्लाह ताला जब मोहताज है, तो फिर वो बंदों के साथ तरबियत का मामला और उनकी ज़रूरतों के पूरा करने का मामला क्यों कर रहा है? अल्लाह ने कहा अर्रहमान अर्रहीम, अल्लाह बड़ा मेहरबान है, नहायत रहम करने वाला है, जो कुछ है ये उसकी तरफ से, ये उसकी रहमत, उसकी मेहरबानी का नतीजा है, बड़ा मेहरबान है, कसरत से मेहरबानी करने वाला है और उसकी मेहरबानी का ये सिलसिला ख़त्म होने वाला नहीं, ये मुसलसल कायम और दायम रहने वाला है। अर्रहमान में कसरत का माना पोशीदा है और अर्रहीम में उसअत का माना पोशीदा है, जैसा कि इससे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के सिलसिले में होने वाली गुफ्तगू में बात आपके सामने रख दी गई है। आगे अल्लाह ताला ने कहा मालिक यौमिद्दीन, वो बदले के दिन का मालिक है। अल्लाह ताला मेहरबान है और उसकी मेहरबानियों का सिलसिला हमा वक्त जारी है, लेकिन उसकी मेहरबानी का ये मतलब नहीं है कि बस वो दे रहा है और दे रहा है, लोग ले रहे हैं और देने और लेने के सिलसिले में लोगों से वो किसी किस्म की बास पुरुष करने वाला नहीं है। अल्लाह ने नेमतों से नवाज रखा है तो इन नेमतों के सिलसिले में वो कयामत के दिन पूछेगा, और एक दिन उसने ऐसा बना रखा कि जिस दिन वो लोगों को जमा करेगा और इन नेमतों के बारे में सवाल करेगा। इसलिए अल्लाह की रहमत से धोखा नहीं खाना चाहिए और ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि वो रोज़े जज़ा का भी मालिक है, मालिक यौमिद्दीन रोज़े जज़ा का मालिक है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या अल्लाह ताला सिर्फ रोज़े जज़ा का मालिक है? रोज़े जज़ा का मालिक है, क्या आज उसकी मिल्कियत नहीं है, आज उसकी बादशाहत नहीं है? तो इसमें कोई शक और शुबा नहीं है कि आज भी अल्लाह ही की मिल्कियत है सारी कायनात, और आज भी सारी कायनात पर अल्लाह ताला ही की बादशाही है। लेकिन आज अल्लाह ताला ने जुज़वी तौर पर एक मामूली अंदाज में लोगों को इख्तियारात दे रखे हैं, लोगों को बादशाहतें भी मिली हुई है और इस कायनात में लोग मुख्तलिफ़ किस्म के इख्तियारात के हामिल हैं और इन इख्तियारात का इस्तेमाल भी वो किसी न किसी तौर पर करते हैं। लेकिन जब क़यामत का दिन आएगा तो
तो उस दिन सारे इख्तियारात खत्म हो जाएंगे और सारे इख्तियारात सिमट कर अल्लाह ताला की जात की तरफ आ जाएंगे। अल्लाह के रसूल मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला कयामत के दिन आसमानों को अपने दाहने हाथ में लपेट लेगा और कहेगा, अनल मलिक, मैं बादशाह हूं, ऐनल जब्बारून, ऐनल मुतकब्बिरून, बड़े बनने वाले जाबिर किस्म के लोग, जब्बार किस्म के लोग किधर हैं। बाएं हाथ में जमीनों को लपेट लेगा और कहेगा, मैं बादशाह हूं, बड़े बनने वाले और जब्बार कहलाने वाले जाबिर किस्म के लोग किधर हैं। और तबरानी की रिवायत में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला कहेगा, लिमनिल मुल्कुल यौम, लिमनिल मुल्कुल यौम, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज किसकी बादशाहत है, आज किसकी बादशाहत है, आज किसकी बादशाहत है। तीन मरतबे अल्लाह ताला कहेगा और फिर हर तरफ सन्नाटा छाया होगा, किसी की तरफ से कोई जवाब नहीं आएगा। अल्लाह खुद कहेगा, लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज सिर्फ अल्लाह की बादशाहत है जो अकेला है और सबों को दबा देने वाला है। उस दिन सारे इख्तियारात, सारी बादशाहतें खत्म हो जाएंगी। और अल्लाह ने कहा, यौमा ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैया, इख्तियारात के खत्म होने की एक शक्ल ये भी होगी कि कोई नफ्स किसी नफ्स के लिए कुछ भी इख्तियार नहीं रखेगा। वल अम्रु यौमइदिल्लाह, और मामला पूरा का पूरा सारा का सारा अल्लाह ताला ही के इख्तियार में होगा। और इसी इख्तियार के हवाले से ये बात भी हमारे जहनों में रहना चाहिए कि अल्लाह ताला जब तक किसी के लिए जन्नत का फैसला नहीं करेगा, मग़फ़रत का फैसला नहीं करेगा, किसी की मजाल नहीं होगी कि वो अपने सिलसिले में या दूसरे के सिलसिले में जन्नत की बात करे या मग़फ़रत की बात करे। लोगों को यहाँ अपनी गलतफहमी इस हवाले से दूर कर लेना चाहिए कि हम क़यामत के दिन फुला के दामन में हो जाएंगे और फुला का दामन पकड़ लेंगे और फुला की सिफारिश हमको मिल जाएगी। किसी की सिफारिश काम नहीं आएगी, सिफारिश अगर काम आएगी तो ये सिफारिश भी और शफात भी अल्लाह ताला के इख्तियार की बुनियाद पर किसी को मिलने वाली है। अल्लाह ने कुरान करीम में ये बात वाज़े कर दी है कि सिफारिश वो करेगा जिसको मैं सिफारिश करने को कहूँगा और सिफारिश उसके लिए की जाएगी जिसके लिए मेरी तरफ से इजाज़त होगी सिफारिश करने की। तो सिफारिश करने वाले को भी अल्लाह ताला की तरफ से इजाज़त मिलनी चाहिए और जिसके लिए सिफारिश करनी है उसके लिए भी इजाज़त अल्लाह ताला की तरफ से होनी चाहिए। इख्तियार किसी के पास नहीं है कि वो अपनी तरफ से किसी के लिए सिफारिश कर सके और किसी के लिए ये इख्तियार नहीं है कि वो अपनी तरफ से बढ़कर सिफारिश करे। अल्लाह के रसूल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सिफारिशियों के सरदार हैं, शफीउल मुदनिबीन है, और इस सिलसिले में सबसे बड़ा मकाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल है जो शफाअत कुबरा के मकाम और मर्तबे पर फायज होंगे, उनके सिलसिले में भी सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत ये कहती है कि जब तक अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं फरमाएगा उस वक्त तक आप सिफारिश नहीं करेंगे। अल्लाह कहेगा, इरफा रअसक या मुहम्मद, इशफा तुशफा वसल तुअता, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने सर को उठाइए सजदे से, शफाअत कीजिए, आपकी शफाअत कबूल की जाएगी और मांगिए आपको दिया जाएगा। जब अल्लाह ताला की तरफ से कहा जाएगा तो अल्लाह ताला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे, उससे पहले आपको भी जुरअत नहीं होगी। तो जब शफीउ के सरदार का ये हाल है तो फिर दूसरों का क्या हाल होगा? दूसरों का यह हाल होगा कि वो कह रहे होंगे, ला अमलिकु अल्यौम इल्ला नफ्सी, मैं तो सिर्फ और सिर्फ अपने आप का मालिक हूँ, मैं किसी और का मालिक नहीं हूँ। उस दिन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ही की मिल्कियत चलेगी। ये तीन आयात है जिनको एक ख़ास अंदाज से हमने समझने की कोशिश की। अल्लाह सारी तारीफ़ों का मुस्तहिक है, ये बात हमने जानी। सारी तारीफ़ों का मुस्तहिक अल्लाह है। कौन है अल्लाह? कहा, रब्बुल आलमीन है, सारी कायनात को पालने वाला है और सबों की ज़रूरियात को पूरी करने वाला है। इस कायनात में कितनी मखलूकात है उनको शुमार करना मुमकिन नहीं है। तो इससे अल्लाह ताला की रुबूबियत की उसअत का अंदाज़ा हम कर सकते हैं, उसकी कुदरत का अंदाज़ा कर सकते हैं और उसके इल्म की हमागीरी का भी अंदाज़ा कर सकते हैं कि उसका इल्म किस कदर हमागीर है। हमागीर इल्म, हमागीर कुदरत, ये अल्लाह ताला की ज़ात के साथ खास है
और अल्लाह ताला जो कुछ इस कायनात में कर रहा है वो रहमत के तकादे से है और रहमत ही का एक तकादा है, ये कह लीजिए कि वो क़यामत का दिन कायम करेगा। अल्लाह ने ये कायनात बनाई है तो ये कायनात उसने यूं ही बना नहीं दी है कि बस रहो खाओ पियो और जैसा चाहो कर लो, नहीं, अल्लाह ने कहा एक दिन है कि जिस दिन मैं आऊँगा और लोगों के दरमियान फैसला करूँगा, जालिम और मजलूम के दरमियान फैसला होगा, इस तरह मेरी रुबूबियत का तकादा ये है कि मैं तुम्हें खिलाऊँ और पिलाऊँ, और मेरी रहमत का तकादा ये कि तुम्हारे साथ अच्छा मामला करूँ, उसी तरह मेरी रहमत और मेरी रुबूबियत का तकादा ये भी है कि एक दिन जालिम और मजलूम के दरमियान फ़र्क करने के लिए और उनके दरमियान इंसाफ और अदल का मामला करने के लिए कायम किया जाए, वो दिन कायम होने वाला है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इस दुनिया में भी खिलाने पिलाने वाला है और रुबूबियत का सिलसिला आखिरत में भी अल्लाह ताला की तरफ से जारी रहेगी। अल्लाह की तारीफ होनी चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह सारी तारीफ अल्लाह के लिए, ये कलिमे शुक्र है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तिर्मिदी की रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अफ़ज़लु दुआ अल्हम्दुलिल्लाह, दुआओं में सबसे अफजल दुआ अल्हम्दुलिल्लाह है। और सही मुस्लिम की रिवायत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वल्हम्दुलिल्लाहि तमलअुल मीज़ान, अल्हम्दुलिल्लाह मीज़ान को भर देगा। तो ये दुआ का कलिमा है, ये तारीफ का कलिमा है, अंबिया किराम अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम का ये उस्वा है हमारे सामने और नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमूना हमारे सामने है कि छोटी बड़ी हर किस्म की नेमतों पर अल्लाह ताला की तारीफ की जाए, कोई सी भी नेमत हासिल हो अल्हम्दुलिल्लाह का कलिमा हमारी ज़ुबान पर आना चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोकर उठते अल्हम्दुलिल्लाह के कलिमात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से जारी होते, खाने से फारिग होते नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ कहते, कोई सी भी नेमत हासिल होती अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्हम्दुलिल्लाह कहते। और आपने कहा सही मुस्लिम वगैरह की रिवायत है कि अल्लाह बंदे से बड़ा खुश होता है उस वक्त जबकि बंदा खाता है और अल्लाह की तारीफ करता है, पीता है और अल्लाह ताला की तारीफ करता है। तो बंदे को चाहिए कि उठते बैठते हर छोटी बड़ी नेमत के हुसूल पर अल्लाह की तारीफ करे, बंदा तारीफ करे नेमतों के हुसूल पर, ये तो तकादा है ही जो नेमतें हासिल हो रही है और दिख कर आ रही है उन पर, लेकिन पहले से अल्लाह ताला के इनामात कितने हैं हम उनको शुमार नहीं कर सकते। वमा बिकुम मिन नेमतिन फमिन अल्लाह, जो भी नेमतें सब अल्लाह ताला की तरफ से, अगर कोई चीज़ हासिल नहीं हो रही है तब भी हमारी ज़ुबान पर अल्हम्दुलिल्लाह ही होना चाहिए, इसलिए कि पहले से ही अल्लाह ताला के बहुत सारे इनामात हैं। और इससे आगे बढ़कर ये बात है कि हम पर कोई इनाम नहीं, कोई एहसान नहीं हो अल्लाह ताला की तरफ से, फिर भी हमको अल्लाह की तारीफ करनी चाहिए। क्यों? इसलिए कि खूबियों की बुनियाद पर अल्लाह इस बात का मुस्तहिक है कि उसकी तारीफ की जाए। तो अल्लाह की तारीफ खूब खूब करनी चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुनाकर बात खत्म कर रहा हूं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क़यामत के दिन अल्लाह के बंदों में सबसे अफजल बंदे अल्हम्मादून होंगे, यानी अल्लाह की कसरत से तारीफ करने वाले। तो कसरत से तारीफ की जाए अल्लाह ताला की। कुरान करीम की ये पहली सूरह है और पहली सूरह के बिल्कुल आगाज में अल्लाह ने हमको तारीफ की बात सिखलाई है। कहा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि कोई ऐसा नहीं है कि जिसको तारीफ उतनी पसंद हो जितनी तारीफ अल्लाह ताला को पसंद है, इसीलिए उसने अपनी तारीफ खुद की है और अपनी तारीफ खुद करके हमको उसने तालीम दिए कि तुमको भी तारीफ करनी चाहिए। तारीफ करेंगे ये शुक्रगुजारी होगी और शुक्रगुजारी का नतीजा क्या होगा? लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, अगर तुम शुक्रगुजारी करो तो नेमतों में इजाफा है और नाशुक्री करो तो फिर मेरा अज़ाब सख्त होने वाला है। अल्लाह ताला इन आयात के पैगाम को समझने की हम सबको तौफीक बरहमत फरमाए। आमीन वा आखिरु दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।